बेबी प्रिंस हेवी ड्यूटी वेट ग्राइंडर। इडली, डोसा, उत्तपम के लिए यह मशीन बहुत ही कॉम्पैक्ट और टिकाऊ है। 2 HP मैराथन मोटर होने से इस मशीन की पिसाई की कैपेसिटी बारीक 120 लीटर पर आवर और मोटा 250 लीटर पर आवर है। एमरी स्टोन से पिसाई होने से पिसा हुआ मिश्रण ठंडा आता है। मशीन का उपयोग करने के लिए पहले होपर में भिगोए हुए चावल डालिए। लाल मार्किंग पर बारीक और ग्रीन मार्किंग पर मोटा पीसा जाएगा। फिर होपर में पानी भरिए। पानी के बहाव के लिए पॉइंटर को 2 और 3 के बीच में रखिए और 5 सेकंड के बाद मशीन को चालू कीजिए। इस मशीन में चटनी, ग्रेवी, मिर्च और लहसुन की पेस्ट भी बनाई जा सकती है।